आज ये आया हुआ अपने पास डाइकन BRB 4 का पूरा पैनल खुल के आया हुआ है। इसमें जो कस्टमर ने बताया कि इनका जो फ़ैन कार्ड है वो शॉर्ट हो गया है। जैसे देख पा रहे हैं आप, ये यहाँ पे लगा हुआ है इसके दोनों फ़ैन A1 A2 जो भी है। ये देखिए, ये फ़ैन जो है यहाँ शॉर्ट हो रखा है। ये देखिए सारे SMD रेजिस्टेंस प्लस ये जो खरा वाला IC होता है ये शॉर्ट हो रखा है। ये फ़ैन कार्ड जो इनका डेड है। ये जो कार्ड है ये हमने पहले भी एक बार रिपेयर कर चुके हैं। इसका ये वाला इन्वर्टर कार्ड है, ये इसका पिछली बार डेड था, हमने करके दिया, पर अभी जो है छिपकली घुसने की वजह से ये कार्ड इनका डेड हो गया है, फ़ैन कार्ड।